Hello friends, last time we have discussed about the total internal reflection and specially the use of the total internal reflection. अगर उसमें भी अगर हम याद करें कि use of total internal reflection, the most important thing is mirage formation and optical fiber. This is the one way we can say this is the case of refraction. But whenever the ray incident greater than critical angle, the ray gets total internally reflected in the same denser medium that already we have discussed. Now, another thing about the refraction means case of the refraction in different way. Think about the lens, the any type of lens, either we can say convex type of lens or concave lens. The convex or concave, we can say both are refracting type of lens because the ray will be enter from one medium to another medium. That any type of lens, either convex or concave, possess the two surfaces. That's why the refraction occurs by twice. Therefore, we are going to study about the refraction by one curved surface. Means, अगर lens को दो surface है, दोनों surface से refraction होगा, मतलब whenever ray enter from outside to inside of the lens, the one time there is a refraction. Whenever the ray coming out from lens to the outer side, at that time once again the ray is refracted. तो देर इज ए ट्वाइस रिफ्रैक्शन. तो अब ट्वाइस रिफ्रैक्शन को अलग कर देते हैं. मीन्स अगर फर्स्ट सरफेस है तो फर्स्ट सरफेस से रिफ्रैक्शन हो तो हमें उसकी कौन सी इक्वेशन मिले. मीन्स द टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द एन इक्वेशन फॉर द रिफ्रैक्शन ड्यू टू कर्व्ड सरफेस. नाउ फॉर द कर्व्ड सरफेस कंसिडर this is our curved surface of the lens. Actually अगर हम lens का दूसरा surface draw करें तो यहाँ पर ही खत्म. But just consider one surface, one curved surface. तो ये curved surface है और यहाँ पर ये पूरा medium for the lens, मतलब for medium only. And just consider principal axis and the point, center point consider as M. Here we can say the refractive index of medium for the lens is eta 2 and for the outer side is a eta 1. Then surely we can say eta 2 greater than eta 1. Now just consider point like object O. Then from this point we can say the distance is object distance. Now to form the image of point like object O, the minimum two rays are required. First ray we will think on the principal axis, that's why it is incident normally on the surface, so without refraction it will go in straight path. Now the second ray consider as a ON ray which is incident at point O on the curved surface. Now for this ray, if we know about the angle of incident, then just connect the line of center of curvature. तो ये हो जाएगा इस surface का normal. That's why this is called angle of incident. Here the ray enter from rarer to denser medium, that's why it bend towards to the normal. अगर towards to the normal सोचे और अगर ये है इस साइड पर आए और जिसको हम बोलते एन आई रे, तो बोथ द रेज मीटिंग एट पॉइंट आई, दैट्स वाई I is called image of point like object O. तब यहाँ पर C से M का distance,
हम बोल सकते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर एंड द डिस्टेंस ऑफ आई टू एम, इट इज इमेज डिस्टेंस. वंस अगेन द पॉइंट लाइक ऑब्जेक्ट ओ इज प्लेस ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस. मिनिमम टू रेज आर रिक्वायर्ड टू फॉर्म द इमेज. वन रे वी विल टेक ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस. अनदर रे ओ एन विच इज इंसिडेंट एट पॉइंट एन ऑन द कर्व्ड सरफेस. हियर रे एंटर फ्रॉम डेंसर रेयरर टू डेंसर, दैट्स व्हाई बेंड टुवर्ड्स टू द नॉर्मल. देन दिस वन इज एंगल ऑफ इंसिडेंट. दिस एंगल इज कॉल्ड एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन एज ए आर. अब दूसरे जो भी एंगल है उसको कंसिडर कर दो. सपोज अल्फा, ये जो भी नॉर्मल बना उसका एंगल बोल देते बीटा विद द प्रिंसिपल एक्सिस, एंड दिस इज गेमा विद द प्रिंसिपल एक्सिस. मतलब इंसिडेंट रे का एंगल अल्फा, नॉर्मल का बीटा और रिफ्रैक्टेड का गेमा. बस इसी ये पूरे डायग्राम से रिलेशन से हमें इसका एक इक्वेशन डिराइव करना है. तब यहाँ पर एक हमें ट्रायंगल दिखेगा. जस्ट सी द ट्रायंगल ओ एन सी. सी द ट्रायंगल ओ एन सी. फॉर ट्रायंगल ओ एन सी वी कैन से आई इज एक्सटीरियर. दिस इज एक्सटीरियर एंगल. एंड जस्ट रिमेंबर द कंडीशन ऑफ एक्सटीरियर एंगल. जहां पर एक्सटीरियर एंगल है उसके जो भी सामने वाले जो एंगल से उसका एडिशन वो एक्सटीरियर एंगल जितना होता है. मतलब I इज इक्वल टू अल्फा प्लस बीटा. अब अगर इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तब कोई भी एक यहाँ पर हम ट्राइंगल कंसीडर कर दो ए बी एंड सी. ये वाला एंगल बोल दो यहाँ पर अल्फा और ये वाला एंगल बोल देते बीटा. देन दिस इज कॉल्ड एक्सटीरियर एंगल. फॉर द सेम वे अगर इसको हम आई बोल दे तो आई हमें प्रूफ करना है अल्फा प्लस बीटा. तब अगर हम सोचें कि दिस एंगल, ये एंगल कितना होगा. अदरवाइज अगर हम सोचें कि ये पूरा एंगल जो है वो 180 डिग्री और ये तीनों का एडिशन भी 180 डिग्री, जस्ट कंसीडर एज ए एक्स, इसको एक्स बोल देते हैं. Then we can say I plus x is equal to 180 degree and x plus alpha plus beta is also 180 degree. Compare कर दो, right hand side same. Then we can say I plus x is equal to x plus alpha plus beta. X will be cancelled. Then I is equal to alpha plus beta. इसका मतलब जहां पर भी तुम एक्सटीरियर सोचो उसके जो भी सामने वाले एंगल का एडिशन इज इक्वल टू एक्सटीरियर एंगल. क्लियर? दैट्स why I is equal to alpha plus beta says equation 1. Now for triangle CNI, see the carefully the triangle CNI. For the triangle CNI, beta जो है वो exterior है. तो beta is exterior angle क्योंकि CNI के लिए beta exterior. Then beta is equal to r plus gamma. That's why r को अगर subject कर दे then beta minus gamma. This is the equation number 2. Now in case of refraction we can apply Snell's law. So we can say using Snell's law,
eta 1 sin I is equal to eta 2 sin R. Now, if we consider the lens and lens has small aperture, for small aperture of lens, तो एपेचर का मतलब ये जो भी हमने कर्व सरफेस बोला है वो जितना स्मॉल है, द एपेचर ऑफ द लेंस इज स्मॉल, अगर स्मॉल है तब ये जो भी रे है वो भी हमें नियरर टू द प्रिंसिपल एक्सिस मतलब पैरेक्सियल हो जाएगी, तब एंगल ऑफ इंसिडेंट एंड एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन आर ऑल्सो वेरी स्मॉल. तो फॉर स्मॉल एपेचर वी कैन से एंगल INR वेरी स्मॉल. तो आई स्मॉल है तो आर तो वैसे भी स्मॉल होगा. देन वी कैन से साइन आर अप्रोक्सीमेट आई एंड साइन आर अप्रोक्सीमेट आर. देन फ्रॉम इक्वेशन नंबर 3 व्हाट वी कैन से eta 1 I is equal to eta 2 R. From equation 1 and 2 just put up the value of I and R, that's why eta 1 alpha plus beta, eta 2 beta minus gamma. अगर इस ब्रैकेट को ओपन कर दे देन eta 1 alpha eta 1 beta is equal to eta 2 beta minus eta 2 gamma. अब यहाँ पर भी beta है, इसको इस साइड ले जाए और eta 2 वाले को इस साइड, मतलब eta 1 alpha ये हो जाएगा plus eta 2 gamma is equal to, अगर इसको इस साइड ले जाए तो minus और beta दोनों में कॉमन निकाल दे, then eta 2 minus eta 1. The once again, अगर इसको इस साइड ले जाएंगे तो ये माइनस और बीटा कॉमन निकाल दो तो ईटा टू माइनस ईटा वन, अगर इसको इस साइड ले आए तो प्लस हो गए, तो ईटा वन अल्फा प्लस ईटा टू गेमा इज इक्वल टू बीटा ईटा टू माइनस ईटा वन. से एज इक्वेशन नंबर 4. नाउ थिंक अबाउट द एंगल अल्फा बीटा एंड गेमा, एंड फॉर द एंगल अल्फा बीटा एंड गेमा अगर n से हम प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर कोई भी एक नॉर्मल ड्रॉ कर दे, देन ओ सॉरी n m डैश इज द नॉर्मल ऑफ द प्रिंसिपल एक्सिस, एंड फॉर स्मॉल एपेचर वी कैन से m एंड m डैश आर सेम, क्योंकि जितना स्मॉल होगा जितना नियरर आएगा ये m डैश ये वैल्यू मतलब ये पॉइंट इससे नियरर आता जाएगा, मतलब फॉर स्मॉल एपेचर m एंड m डैश आर सिमिलर. That's right. N M consider as a normal of the principal axis. That's right. Here for small aperture we can say N M is perpendicularly to the principal axis. That's why. अब अगर हम अल्फा बीटा गेमा में 10 फंक्शन यूज करें, then from figure 10 अल्फा, अब इसको हम स्मॉल एपेचर के लिए अल्फा भी बोल सकते हैं कि 10 अल्फा अप्रोक्सीमेट अल्फा, जैसे साइन थीटा अप्रोक्सीमेट थीटा, 10 थीटा ऑल्सो अप्रोक्सीमेट थीटा. दैट्स वाई 10 अल्फा इज इक्वल टू अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, मतलब एन एम अपॉन ओ एम. Similarly, for 10 beta, also approximate beta, that is NM upon CM. And for the 10 gamma, मतलब ये हमें triangle मिलेगा. Approximate gamma is equal to एन एम अपॉन
I am clear. For the alpha ये triangle consider करेंगे हम, for beta ये triangle consider कर दो, and for gamma ये triangle consider करो. सभी में n m side common है, बाकी एक होगा O m, C m and I m. ये सभी वैल्यू को इक्वेशन नंबर 4 में रख देते हैं. फ्रॉम इक्वेशन नंबर 4 व्हाट वी कैन से, ईटा 1 अल्फा मींस एन एम अपॉन ओ एम प्लस ईटा 2 गैमा मींस एन एम अपॉन आई एम प्लस सॉरी is equal to beta means nm upon cm and eta 2 minus eta 1. ये जो हमने बोल दिया वो बोल सकते हैं for small aperture of lens. अब देखो यहाँ पर nm अगर common ले ले तो यहाँ से cancel. Think about the OM, IM and CM. OM, object distance. IM, image distance. CM, radius of curvature. But according to the sign convention, OM, all distance measured from pole, center point से. तो ये होगी incident ray की direction. हमें तो यहाँ से मेजर करना है, दैट्स वाई ऑब्जेक्ट डिस्टेंस एज ए माइनस यू. एंड अब करेंगे आई एम, हमें मेजर करना है एम से, दैट्स वाई इन द डायरेक्शन इंसिडेंट पॉजिटिव, वी पॉजिटिव होगा एंड आर ऑल्सो पॉजिटिव. सिर्फ ओ एम जो है वो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस एज ए नेगेटिव, दैट्स वाई हियर वी कैन से अकॉर्डिंग टू द साइन कन्वेंशन ओ एम इज इक्वल टू माइनस यू, आई एम इज इक्वल टू प्लस वी एंड सी एम इज इक्वल टू प्लस आर. एन एम तो कैंसल हो गया, अगर यहाँ पर माइनस है देन वी कैन से माइनस ईटा वन अपॉन यू प्लस ईटा टू अपॉन वी इज इक्वल टू ईटा टू माइनस ईटा वन अपॉन आर. This is the equation for one curved surface of the lens. हमने बोला कि कोई भी ऐसे lens, तो lens में दो curved surface है. First curved surface का हमें ये equation मिला. And here we can say कि image formed by one curved surface will be act like virtual image for second surface. और तब जाके सेकंड सरफेस जो है फाइनल इमेज बनाती है. इन केस ऑफ टू रिफ्रैक्टिंग सरफेस, वंस अगेन इमेज फॉर्म बाय वन कर्व्ड सरफेस आई एक्स लाइक वर्चुअल ऑब्जेक्ट फॉर सेकंड सरफेस, तब सेकंड सरफेस जो है फाइनल इमेज बनाएगी. इसीलिए हमने इसको पार्ट कर दिया कि फर्स्ट पार्ट में हो गया कि वन कर्व्ड सरफेस का ये इक्वेशन, दिस इज मोस्ट इम्पोर्टेंट इक्वेशन कि माइनस ईटा वन अपॉन यू प्लस ईटा टू अपॉन वी इज इक्वल टू ईटा टू माइनस ईटा वन अपॉन आर. अब यहाँ से बोल सकते हैं हम कि ईटा वन मतलब द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इन विच ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड, ईटा टू मीन्स द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इन इमेज इज फॉर्म. तो याद रखो कि यहाँ पर जो भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है तो उसके ऑब्जेक्ट से रिलेटेड, कि जहाँ पर ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर उसका ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आएगा, जहाँ पर इमेज मिल रही है उसके ऊपर उसका ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आए, एंड बाय सेम वे ईटा टू माइनस ईटा वन अपॉन आर.